ये हमारा वेंटिलेटर सिस्टम का प्रोजेक्ट है और ये देखिए इसमें हमने नीचे एक एम्बू बैग इस्तेमाल किया है और इसको सर्वो मोटर हमने ये इस्तेमाल करी है और ये एक लीवर है जो इसको प्रेस करेगा तो जिससे ये ऑक्सीजन पेशेंट को देगा। और यहाँ पर देखिए मैं आपको सामान बता देता हूँ। ये हमने एक 20x4 का LCD इस्तेमाल किया है। ये हमारा 5 वोल्ट का SMP है तो हमारा पूरा सर्किट 5 वोल्ट पे चलता है। ये हमारा ब्लूटूथ है जिससे हम इसको एंड्रॉयड ऐप से जोड़ सकते हैं। और यहाँ पर देखिए आर्डिनो नैनो इस्तेमाल हुआ है। और जो ये है हमारा ये पल्स ऑक्सीमीटर है मैक्स 30100। ये हमें पल्स और ब्लड में कितनी ऑक्सीजन है वो देता है। अब यहाँ पर हमने एक ये RTC भी इस्तेमाल किया है। ये देखिए DS1307 रियल टाइम क्लॉक। तो चलिए मैं आपको सर्किट को पावर अप करके दिखाता हूँ। तो अब आप देखिए ये सारे टाइम दिखा रहा है आपको BPM बीट पर मिनट है, SpO2 टेम्परेचर सेंसर हमारा ये है MCP 9701। अब मैं उधर फिंगर रखता हूँ तो देखिए यहाँ पे आपको पल्स और ब्लड में कितनी ऑक्सीजन है वो अपीयर हो जाएगी। तो ये देखा आपने, इस पे पैरामीटर हमारे विजिबल हो रहे हैं। मैं फिर दिखाता हूँ आपको। अभी देखिए हमने फिंगर से हटा दी अपनी। अब नीचे देखिए हम आपको मैकेनिकल सिस्टम ऑपरेट करके दिखाते हैं किस तरीके से ऑपरेट होता है। तो उसमें 3 कमांड है 0 1 2। 0 हमारा बंद करने के लिए है, 1 नंबर नॉर्मल स्पीड, 2 नंबर लो स्पीड। तो देखिए हम पहले 1 नंबर भेजते हैं। मैंने कनेक्ट नहीं किया था क्या ब्लूटूथ? कनेक्ट किया था, हुआ भी था। अभी रुक जाइए, हम ब्लूटूथ को कनेक्ट कर लें तो मैं दिखाता हूँ आपको। स्नैप डिस्कनेक्ट हो गया। अब देखिए हमारा कनेक्ट हो चुका है और हम इस पर अब 1 नंबर भेजने वाले हैं। तो अब देखिए ये इसकी 1 नंबर पर नॉर्मल स्पीड है। ये एवरी सेकंड इसको प्रेस कर रहा है। अब हम इसको लो स्पीड पे ले जाते हैं 2 प्रेस करके। तो आपने देखा अब यहाँ पे हमारी स्पीड लो है। अब हम 0 से इसको बंद भी कर सकते हैं। तो देखिए हम 0 भेजेंगे तो ये रुक जाएगा ये। तो अब देखा आपने ये रुक गया हमारा। अब हम फिर 1 नंबर देते हैं डायरेक्ट। तो अभी देखिए हमारा 1 नंबर नॉर्मल स्पीड से रन कर रहा है। अब हम इसको डायरेक्टली 0 ले जाते हैं तो देखिए हमारा रुक गया। तो आपने देखा ये प्रोजेक्ट हमारा किस तरीके से काम करता है। और अगर आपको ये प्रोजेक्ट अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, हमारे वीडियो को लाइक करिए। और अगर आप इस प्रोजेक्ट को परचेज़ करना चाहते हो तो लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहाँ पर जाकर इसको परचेज़ भी कर सकते हैं। थैंक यू।